हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दोस्तों, कई बार हमारे साथ ऐसा होता है कि हम कहीं अपने दोस्तों के साथ होते हैं, किसी शादी में होते हैं, किसी मीटिंग में होते हैं, या फिर हम कहीं सफर कर रहे होते हैं, या कोई शुभ कार्य कर रहे होते हैं, तो हमें अचानक से छींक आ जाती है। तो ऐसी स्थिति में हम छींकना नहीं चाहते हैं, लेकिन छींक आ जाती है। इसलिए आज हम आपको एक अच्छा तरीका बताएंगे जिससे आप छींक को तुरंत रोक सकते हैं। जी हाँ, आपने सही सुना, आप छींक को रोक सकते हैं। अनवांटेड छींक को रोकने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना है। जब भी आपको यह महसूस हो कि छींक आने वाली है, तो आपको अपने हाथों की उंगलियों का इस्तेमाल करना है। आपको करना यह है, आपकी जो रिंग फिंगर है, जो छोटी उंगली के पास वाली फिंगर है, इसको अंगूठे से रगड़ना है। देखिए, ऐसे रगड़ते रहिए। अपने दोनों हाथों की रिंग फिंगर को एक साथ रगड़ना है अंगूठे से। ऐसा आप छींक आना अनुभव हो तो उससे पहले इसे रगड़ना शुरू कर दीजिए बस। ऐसा करने से आपकी छींक तुरंत रुक जाएगी, वह भी जस्ट आने से पहले। यह तरीका एक बार आप जरूर करके देखिए। यह हम 100% गारंटी के साथ कह रहे हैं, क्योंकि यह तरीका हम खुद प्रयोग करते हैं। सबसे पहले आप हमें सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को लाइक, कमेंट और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर करें।